So we'll start with musical instruments. Okay, so we have seen the classical dances, we have seen the classical music, and then we have seen the original music. Now we'll see what are the musical instruments. So you can read this detail. Okay, this is elementary detail of the musical instruments. These things are important. First of all, the Tamil word for instrument, that means musical instrument, karuvi. Karuvi is found in Sangam literature of the 2nd to 6th century AD, the literal meaning of which is tool. The literal meaning of karuvi is tool, but it is used in the Sangam literature for the म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट. तो ये वर्ड याद रखना आप लोगों को. फर्स्ट ऑफ ऑल कारुवी, दिस इज एक्सटेंडेड टू मेन इंस्ट्रूमेंट इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ म्यूजिक. नाउ इन द नाट्य शास्त्र कंबाइंड बाय भारत मुनि डेटेड 200 बीसी टू 200 एडी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स हैव बीन डिवाइडेड टू फोर मेन कैटेगरीज ऑन द बेसिस ऑफ हाउ साउंड इज प्रोड्यूस्ड. लाइक we have seen that Natyashastra was important for the drama, dance, as well as the music. Likewise, the Natyashastra also tells about us, about these musical instruments. And the Natyashastra divided the musical instruments into four categories. And these are the four categories of musical instruments. First is the Tatavadya, or the chordophones. Second is the Sushir Vadya, or aerophones. Third is the Avanatha Vadya, or membrane phones, or the Ghana Vadya, or the PDO phones. ये चार तरह के म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स हैं. ओके, चारों के बारे में देखेंगे हम लोग. तो द तत्वाद्य इज ए कैटेगरी ऑफ इंस्ट्रूमेंट. फर्स्ट ऑफ ऑल द तत्वाद्य, तत्वाद्य का मतलब जैसे नाम से पता लग रहा है, दिस इज ए स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट. ओके, स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट मतलब लाइक गिटार, सितार, इन विच द स्ट्रिंग आर यूज, लाइक एक तार. ओके, ऑल दिस इंस्ट्रूमेंट्स यूजेस स्ट्रिंग्स. So that is why the tatevadya are those musical instruments which uses the strings to play the music. Okay, so the tatevadya is a category of instruments in which sound is produced by the vibration of a string or cord. These vibrations are caused by plucking or and by blowing on the string which has been pulled taut. The length of the vibrating string or wire, the degree to which it has been tightened, determines the pitch of the note and also to some extent the duration of the sound. Tatavadya are divided into two broad categories, the plucked and the bowed. So first of all, we divided the musical instruments into four categories, and then tatavadya is further divided into two parts, two categories. One is the plucked and another is the bowed. And as the name explains, the bowed means like a bow. Okay, bow ka matlab, okay, एक धनुष बाण की तरह ही. ओके, इट्स जस्ट कर्व्ड, काइंड ऑफ कर्व्ड. सो वन काइंड ऑफ इंस्ट्रूमेंट्स आर बाउड एंड वन काइंड ऑफ इंस्ट्रूमेंट्स आर प्लक्ड. प्लक्ड मतलब एक उसको टेंशन देके वायर को, एंड देन दैट वायर गेट प्लक्ड एंड फर्दर सब डिवाइडेड टू द फ्रेटेड एंड नॉन फ्रेटेड वेराइटी. ओके, सो यू कैन रीड दिस काइंड ऑफ डिटेल. ओके, कि कांग्रेस लाइक सांची सुकुपा में इस तरह के म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट देखने को मिले हैं. ओके, सो दिस इज जस्ट एलिमेंट्री डिटेल, सो यू कैन रीड इट. एंड नाउ विल सी द टाइप ऑफ द तातावाद्य. वन इज द कमाइचा. सो कमाइचा इज ए बाउड ल्यूट प्लेड बाय the Magniars of West Rajasthan. So this is one of the community which plays on the bowed lute or bowed tatavadya. It is a string instrument, kamaicha, that is used in the West Rajasthan. So ye yaad rakhna, aap logon ko kaun sa musical instrument kaun si state mein use hota hai. Okay, the whole instrument is one piece of wood, the spherical bowls tending into neck and finger bowl. The resonator is covered with leather and the upper portion with wood. So generally, जैसे कि हम वो दिखाते हैं कमाईचा. ओके, सो दिस इज ए कमाईचा. यू कैन सी हियर. सो इट्स ए, इट हैज ए वुडन बेस, बट जहां पर ये स्ट्रिंग से
साउंड निकलती है ओके, तो वहां पर ही लेदर पीस यूज किया जाता है. एंड दिस इज अ बाउल, ऑन बाउल वी यूज द लेदर पीस एंड देयर आर स्ट्रिंग्स ओके, एंड देन वी कैन गेट ए साउंड. सो इट्स अ कमाईचे ओके. एंड नाउ सुशीर वाद्य, you can read these details by your own okay. Next is the Sushir Vadya, and what we have seen that Sushir Vadya was a aerophone or wind instruments. Isme kya kya aa jayenge, bansuri type ke instruments aa jayenge okay, jisme hum log air ka use karte hain to produce a sound. So Sushir Vadya group sound is produced by blowing air into a hollow column. The pitch of the note is determined by controlling the air passage, and the melody is played by using the fingers. Pitch means frequency. So frequency is controlled by the air passage, and the melody is controlled by the fingers, which we place on the holes. The simplest of these instruments is the flute. Flute means bansuri. Okay. The simplest form of the Sushir Vadya is the flute. And apart from flute, any other instrument that you can suggest? You have looked and seen. Shehnai. Shehnai, right? Shehnai होते हैं और इसके अलावा जो band use करते हैं होते that emerges, I think specific नाम भी होता है उसका. So वो सब चीजों में yes airflow होता है okay. These are kind of Sushir Vadya. So broadly we divide the Sushir Vadya into two parts: the flutes and the reed instruments. रीड इंस्ट्रूमेंट्स मतलब जैसे आप लोग बता रहे शहनाई, तो वो रीड इंस्ट्रूमेंट्स में आते हैं. सो एक्सकेवेशन द इंडस सिविलाइजेशन हैज आल्सो शोन बर्ड विसल्स ऑफ क्ले. आप लोगों को याद भी होगा व्हेन वी वर रीडिंग अबाउट द इंडस वैली सिविलाइजेशन, व्हेन वी हैव सीन दैट देयर वाज द टेराकोटा विसल्स. टेराकोटा विसल्स की पिक्चर्स भी देखी थी हम लोगों ने, आर्ट एंड ड्रेस में भी देखी थी ओके. सो टेराकोटा की जो विसल्स मिली थी, देन दीज आर काइंड ऑफ सुशीर वाद्य. एंड सील्स विच शो एंड percussion instrument. There is a reference in the Vedas to an instrument, the venu. So Vedas mein bhi ek venu instrument ka jikr hua hai, which was used in as a accompaniment to chanting and recitation. There is also mention of a kind of a flute called the nadi. A flute has a variety of names like venu, vamsi, bansuri, murli, and so on the north. If the north India mein iske naam is naam se bulaya jata hai, bansuri, bansi. This is bansi. Bansi, bansuri, murli, and the venu. And in southern India, this flute is called Pulan Kuzal, Pilan Karavi, and Kalau. These are the name in the southern India for the flute. The wind instruments are roughly divided into two categories on the basis of the sound produced. One is the flute, and there is the reed instrument. So flute, जैसे हम लोग जानते हैं, simple bansuri को बोलते हैं, reed instrument like a shehnai. So you can read this detail, this elementary detail. Now next kind of musical instrument is the avanad vadya. Okay, and avanad vadya are the membrane phones, percussion instruments. Membrane ka matlab jaise ki dholak okay, a tabla okay, dholki whatever, these kind of instruments are the membrane instruments. So there is a some kind of membrane. In fact, we use leather, leather on the two sides. Okay, leather piece on the two sides of the that wooden part. So these kind of musical instruments are called the avanad vadya or the membrane phones. So in the avanad vadya category of instruments, sound is produced by striking the animal skin. Okay, it's like this. You can see the dark circle. In dark circle here is the animal hide or animal skin, which has been stretched across in an earthen or metal pot, or a wooden barrel or frame. The earliest reference to such instruments have been found in the Vedas, where there is a mention of bhumi.
Mundhubi, this was a hollow pit dug in the ground and covered with the hide of a buffalo, a rope which was stretched across the pit. The tail of the animal was used for striking the animal hide and thus sound was produced. तो एक तो तरीका ये होता है, this is bhayan, this is tabla and this is the pair of the musical instruments, okay? तो एक तरीका तो ये होता है कि this musical instrument can be beat by the hand. हाथ से भी ये जो वायर लगाते हैं हम लोग, ये या मेटलिक वायर भी लगाते हैं कई बार, दीज वायर्स आर यूज टू स्ट्रेन, स्ट्रेस डालने के, टेंशन डालने के लिए हम लोग यूज करते हैं. सो ये मेम्ब्रेन में टेंशन आ जाती है एंड उसके बाद इसको टच करते ही साउंड प्रोड्यूस करते हैं. सो दीज स्ट्रिंग्स आर यूज फॉर प्रोवाइडिंग टेंशन टू दिस स्किन. ओके, so apart from the beating this musical instrument with the hand, we can also use the tail of the animals. So aap log ne dekha hoga kuch kuch jo dholak bajate hain, kuch log wooden piece ka bhi use karte hain. Some people also uses the tails of the animals, okay, unke hairs se bani hui tail ko use karte hain. So that is also used to play this kind of. The type of this instrument is the urdhwaka. Drums are placed vertically. कुछ तो ऐसे instruments इस अवधाना वाद्य में कुछ ऐसे instruments होते हैं जिसको vertically रखा जाता है, जैसे कि तबला. But there are some अवधाना वाद्य which are placed horizontally, जैसे कि ढोलक या ढोलकी को हम लोग horizontally रखते हैं, okay? But तबला is placed at vertically. So the urdhwaka drums are placed vertically before the musicians and sound is produced by striking them with sticks or the fingers. Dominant among these are the tabla pair and the chenda. But there are musical instruments like pakwach that is placed horizontally. Okay. You can read this. And there is a ankya drums are placed horizontally like pakwach. There is a alingya. अलिंगिया में क्या होता है कि इसको बॉडी के साथ टच करा के रखा जाता है. द थर्ड वैरायटी वन इज द उद्वाका दैट इज प्लेस्ड ओरिजिनली, द सेकंड इज द अंकिया व्हिच इज प्लेस्ड वर्टिकली एंड अंकिया दैट इज प्लेस्ड ओरिजिनली एंड थर्ड इज द अलिंगिया. द थर्ड वैरायटी आर द अलिंगिया ड्रम्स. दीज ड्रम्स हैव द एनिमल हाइड फिक्स्ड टू अ वुडन राउंड फ्रेम एंड आर एम्ब्रेस्ड और हेल्ड क्लोज टू द बॉडी विद वन हैंड व्हाइल द अदर हैंड इज यूज्ड फॉर playing on the instrument. Maybe आप लोगों ने कभी notice किया हो इस तरह का musical instrument अलंगिया में. तो एक हाथ से तो इसको body से touch करके रखा जाता है और दूसरे हाथ से इसको play किया जाता है. इसके example भी हम रखते हैं या देखते हैं, okay? Like डफली. डफली को एक हाथ से पकड़ा जाता है और दूसरे हाथ से उसको play किया जाता है. This kind of डफली kind of instrument साथ ही अलिंगिया type of अवनाद वाद्यास. And fourth is the डमरू types. डमरू को सबको लोगों को पता है कि व्हाट इज डमरू. अनदर प्रोमिनेंट ग्रुप ऑफ ड्रम्स आर वेस्टेड और डमरू वैरायटी. द इंस्ट्रूमेंट्स इन दिस कैटेगरी रेंज फ्रॉम द स्मॉल उड़ाका एंड माचा प्रेस टू द लार्जर इंस्ट्रूमेंट नोन एज द तिमिला ऑफ द साउदर्न रीजन. द फॉर्मर इज स्ट्रक विद द हैंड्स व्हाइल द लेटर इज स्ट्रक विद द फ्रॉम द शोल्डर्स एंड प्ले द स्टिक्स एंड फिंगर्स. दीज आर नोन एज द होरग्लास वैरायटी ऑफ ड्रम्स एज द शेप रिजेंबल्स एन होरग्लास. सो नाउ फोर्थ काइंड ऑफ म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट इज द घन वाद्य. जी एच ए एन ए घन वाद्य. नाउ घन वाद्य इज ए इडियोफोन और सॉलिड इंस्ट्रूमेंट विच डू नॉट रिक्वायर ट्यूनिंग. तो जैसे कि इसका एग्जाम्पल हम ले सकते हैं, लाइक किसी घड़ा है, मान लो एक पॉट है, उसको लोग हम लोग बजा रहे हैं जैसे कि फोटो में दिख रहा है. Or any other this kind of solid instrument ko ghan vadya bolte. The earliest instruments invented by man are said to be the ghan vadya. Once constructed, this variety of instrument do not need special tuning prior to playing. In early times, these instruments were the extension of the human body, such as sticks, clappers, rods, etc., and were also closely related to objects of utility of daily life, jaise ki pots, pans, bartanon ko use karke instrument bana liya jata tha. Yeah. जो पोट्री होती थी, उन्होंने पोट्री डिस्कस की थी, जो बड़े होते थे, दैट वर यूज्ड फॉर द कुकिंग पर्पसेस आल्सो, स्टोर वाटर आल्सो, द
this kind of quotes or daily use material can be used as the dhanvadya or as a musical instrument. And they are principally rhythmic in function and best suited as accompaniment to folk and tribal music and dance. So type of the dhanvadya are like janj player, that is present in the Konark Odisha, that is prevalent in the Konark Odisha. And in fact, in the Sun Temple, on the Sun Temple of Konark of Odisha, we see the large sculptures in which we can see the lady playing the janj like this. The lady playing this janj. So one of the example of the dhanvadya was used. So this is it with this the musical instruments. Now we'll see another topic. And that is the traditional theater. So we have seen the dance, we have seen the music, we have seen the original music, we have seen the musical instruments, and now we'll see the traditional theater. And theater का मतलब यहाँ पर क्या हम लोग drama के बारे में पढ़ने वाले हैं, नाटक के बारे में पढ़ने वाले हैं, okay? इसमें ज्यादा कुछ है नहीं, टेक्निकल चीजें कुछ भी नहीं है, जो तीन टॉपिक हमने पढ़ने वाले हैं, मुझे टेक्निकल चीज नहीं है, जस्ट जनरल अंडरस्टैंडिंग है, या आपको ज्यादा से ज्यादा ये अपना पड़ेगा कि कौन सा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट कौन सी स्टेट से बिलोंग करता है, या कौन सा नाटक या थिएटर फॉर्म कौन सी स्टेट से बिलोंग करता है, इस तरह क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है। तो ये सब चीज एलिमेंट्री है, आप पढ़ लेना, ओके, व्हाई ह्यूमन बीइंग स्टार्टेड प्लेइंग थिएटर और ड्रामा। तो इंडिया में इंडिया इज अ लैंड ऑफ फेस्टिवल एज वी नो एंड लैंड ऑफ फेयर्स, सो इन एवरी रिचुअल like we played dances and music, likewise there was a tradition of playing drama, okay? But this playing of drama in the ritual forms further took place a theater form matlab ek entertainment ka bhi use karne lage. But the difference between the western culture and Indian culture is that in western culture this theater form was used basically for the entertainment purposes, but in India the theater form is used not only for the entertainment purposes but also for the rituals or for the festivals or for the gatherings. And abhi jaise ki aajkal hum log cinema hall ko theater bol dete hain, okay, but originally this theater was meant something else. Jaise जैसे मैंने आपको बताया कि पहले जो थिएटर आर्टिस्ट जिसको हम बोलते हैं, थिएटर पहले बोलते थे थिएटर आर्टिस्ट जो आजकल अभी भी अच्छे एक्टर्स हैं, वो कभी ना कभी थिएटर आर्टिस्ट रहे हुए हैं. उस टाइम थिएटर में क्या होता था कि लाइव प्ले होता था. आजकल भी मे बी आप लोगों ने कभी थिएटर कुछ आर्ट देखा होगा, आप लोगों ने कभी नाटक देखा हो, ओके, स्कूल कॉलेज में हम लोग देखते ही हैं डेफिनेटली स्किट वगैरह जो प्ले करते हैं स्टेज पे, दैट इज जस्ट वन ऑफ द काइंड ऑफ थिएटर आर्ट. बट यस, कभी ओरिजिनल शो आप लोगों ने देखा हो तो आप लोग फील कर सकते हैं. So how living art was that? देखो तो कि ये जो मूवीज वगैरह बनती है कितने कट या टेक लेकर वो लोग ये एडिटिंग करके मूवीज बनाते हैं, बट इन थिएटर फॉर्म देयर इज नो एडिटिंग, इट्स अ लाइव आर्ट, इट्स वेरी लिविंग आर्ट. सो इसके बाद फिर ये सिनेमा हाउस के बाद फिर थिएटर बोलने लगे. तो ट्रेडिशनल थिएटर फॉर्म्स इनकॉर्पोरेट नॉट ओनली द कॉमन मैन इंटरेस्ट बट देयर इज आल्सो क्लासिकल एलिमेंट इन देम. In traditional theater, there are special styles of dance portraying the entry onto the stage or platform, narrative and descriptive roles. The best example of descriptive acting is the Vidapat Nach. Say kind of descriptive acting in the theatrical form. In this traditional theater form, emphasis is not on beauty but on acting itself and narrative and descriptive skills. Dance as a narrative art is the base of theater form, which can be seen in the traditional theater from the Bhavai of Gujarat. So Bhavai is the famous theater art of Gujarat. बाद में इसमें आएगा कौन कौन से theater art है country में, that is more important. इस तरह कुछ उन्होंने और भी example दे रखे हैं like Bhan Jashan and art of the Kashmiri. There are many other arts like Kudiyattam and Ankiya Nat. These things are more important. So there was a time when Kanpur became the center of traditional theater, that is Nautanki. Artists, dancers and singers produced plays based on local heroes. Their popularity and traditional love stories, thus a local theater form, acquired significance in the field of entertainment. So Kanpur mein jo famous, that is Nautanki,
इनफैक्ट नॉट ओनली कानपुर के लेवल लखनऊ में भी ये यूज होता है, नॉट ओनली उत्तर प्रदेश के लिए ये बेसिकली थिएटर फॉर्म यूज होता है। तुम्हारे जो एग्जाम पर्पज के लिए इम्पोर्टेंट है दैट इज दैट डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ ट्रेडिशनल थिएटर, कौन से स्टेट में कौन से स्टेट में कौन सा थिएटर देखे जाता है, दैट इज इम्पोर्टेंट फॉर अवर एग्जाम पर्पज। सो फर्स्ट ऑफ ऑल बांडपा थिएटर इज यूज इन द कश्मीर एंड इट इज अ ट्रेडिशनल थिएटर फॉर्म ऑफ कश्मीर बांडपा थिएटर एंड इट इज अ यूनिक कॉम्बिनेशन ऑफ डांस म्यूजिक एंड एक्टिंग स्टायर विट एंड पैरोडी are preferred for inducting laughter. What is the meaning of style? Is anybody style? So basically style क्या होता है कि किसी को maybe कुछ लोग तो comedy वगैरह serials वगैरह भी आप देखते हो तो उसमें काफी बार use होते हैं this style. So this style is a basically dialogue which is used for criticize something. जैसे कि मान लो फर्ज करो कि बीजेपी गवर्नमेंट अभी जैसे कि है करंटली, ओके, तो मान लो जो कॉमेडियन होगा या जो आर्टिस्ट होगा जो प्ले कर रहा होगा थिएटर फॉर्म में, तो वो इस बीजेपी गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज करते हुए इस तरह से क्रिटिसाइज करेगा कि उसे लाफ्टर जनरेट हो या ह्यूमर जनरेट, तो मेकिंग सम मेकिंग लाफ्टर वाइल मेकिंग ए क्रिटिसिज्म दैट इज कॉल्ड स्टाइल। इस तरह से पैरोडी होता है बेसिकली किसी चीज को जो सीरियस चीज है उसकी नकल करके उसको कॉमेडी में चेंज करना दैट इज अ पैरोडी। सो दीस थिंग्स वी नो सो दीस थिंग्स आर प्रेफर्ड फॉर इंड्यूसिंग लाफ्टर इन दिस थिएटर फॉर्म। म्यूजिक इज प्रोवाइडेड विद सुरनाई, दीस आर म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स, सो म्यूजिक इज प्रोवाइडेड विद सुरनाई नगारा एंड ढोल। ये सब याद नहीं रखना तुमको, आप लोगों को सिर्फ जो मैंने अंडरलाइन किया हुआ है या जो हाईलाइट किया हुआ है ये याद रखना है कि बांडेर पातेर इज ए थिएटरिकल फॉर्म दैट इज यूज्ड इन द कश्मीर। There is a combination of dance music and lyrics. Next is the swang. Swang was mainly music based, and this is prevalent in the Haryana. The two important styles of swang are from Rohtak and Hathras, and the language used are in Rohtak. The language used is the Haryanvi or called Bangluru, and in Hathras it is called the Brij Bhasha. Next art form, next theatre form is called Nautanki. Nautanki is used in the Uttar Pradesh. ये basically हम लोग Delhi भाषा में भी use करते हैं, specifically for the northern India, तो हम लोग ये word use करते हैं Nautanki. So Nautanki basically एक तरह से नाटक होता है, नाटक करने को Nautanki बोलते हैं. So Nautanki we use because we are very much acquainted with this term. Nautanki, Nautanki is a drama, Nautanki is a art, theatre form of Uttar Pradesh. That's why this term became the vocabulary for daily use. So Nautanki is used in the Kanpur, Lucknow and the Hathras. So Hathras in UP, okay, yaad rakhna ye aapko ki ye jo swang hai that is used in the Haryana as well as UP. So Rohtak in Haryana and Hathras in UP. And dono mein alag language mein use hota hai. Hathras mein Brij Bhasha mein bana kiya jata hai aur Rohtak mein Haryana. So Nautanki used in the three places, one is the Kanpur, Lucknow and Hathras. The meters used in the verse are the Doha, Chabola, Chabai, ye sab yaad nahi group nahi aap logo, okay, and the important artist who played this kind of Nautanki play is like Gulab Bai of Khan. She gave a new dimension to this old theater. Next is the Ras Leela. Ras Leela, as we know, that it is a play about the Lord Krishna. Next is the Bhawai. Bhawai is used in the Gujarat. ये सब चीज़ याद रखनी है आप लोगों को, कौन सा theatre form कौन से state में use होता है। Bhawai is used in the Gujarat. Specifically the centers around the Kutch and Kathiyawad. Next is the Jatra. Jatra is used in the Bengal. And Jatra is also a fair, एक तरह का मेला भी लगता है जत्रा के नाम से बंगाल में, and that is for the honor of gods or religious rituals and ceremonies. तो जत्रा है ये basically devotional इसकी theme होती है and it is
to make honor, make an honor for gods and religious rituals and ceremonies. Jatra is a dance form. Jatra is a fair. Jatra is a drama. Okay. And Krishna Jatra became popular due to Chaitanya's influence. Chaitanya popularized the kirtans in the Bengal region. Not only in Bengal region, in UP also. Chaitanya is this Chitra is also influenced from the Chaitanya's place. Now March. March is a traditional theatre form of Madhya Pradesh. The term march is used for the stage itself. So munch bhi bolte hain, okay, aajkal munch bolte hain log. So march is also used for the stage itself as also for the play. In this theater form, songs are given prominence in between the dialogues. Isme khasiyat kya hai ki isme dialogues ke beech mein songs play kiye jaate hain. So that is the specificity of the march. Tunes of this theater form are known as rangat. ये सब चीज याद करने के मैंने आप हाईलाइट की. नेक्स्ट इज द भावना. भावना इज द प्रेजेंटेशन ऑफ अंकिया नाट ऑफ असम. तो अंकिया नाट का यदि क्वेश्चन आता है एग्जाम में, सब फेमस क्वेश्चन ये आ जाता है अंकिया नाट. ओके, मे बी अभी भावना के बारे में पूछ लें. सो भावना इज द प्रेजेंटेशन ऑफ द अंकिया नाट ऑफ असम. इन भावना कल्चरल ग्लिम्सिस ऑफ असम, बंगाल, ओडिशा, मथुरा एंड वृंदावन कैन बी सीन. कई जगह के कल्चर दिखेंगे आप लोगों को, आसाम का, बंगाल का, उड़ीसा का, मथुरा का, वृंदावन का, कई कल्चर आपको इसमें इन्फ्लुएंस दिखेगा. यू कैन से इट्स ए हाइब्रिड कल्चर, हाइब्रिड थिएटर फॉर्म भावना. एंड दिस सूत्रधार नरेटर को बोलते हैं जो पूरे नाटक को अरेंज करते हैं, जो डायलॉग बोलता है. Sutradhar or narrator begins the story first in Sanskrit and then in either Bhojpuri or Assam. So multiple languages mein ye natak hota hai. Exam mein question aata hai that the theatre form which uses the multiple languages as well as the multiple cultural forms, that is the bhavana. Next is the tamasha. Tamasha is used in the Maharashtra. Okay. Next is the Dashavatar. Dashavatar was developed a theatre form of Konkan and Goa region. So Konkan coastal region mein basically aapko Dashavatar kind of plays milte. It is the also famous theatre form of Goa. So Dashavatar jaise ki naam se pata lag raha hai, Vishnu ke 10 avatar ki yahan baat ho rahi hai. So it is mentioned also that Matsya, Kurma, Varaha, Narsinga, Vaman, Parshuram, Ram, Krishna, Buddha and Kalki. अभी देखो ये लोग गौतम बुद्ध को भी विष्णु का अवतार मानने लग गया. जैसे मैंने आपको बोला बताया था कि that Brahmans contained the spread of Buddhism by making that Buddha is just one of the avatar of Vishnu. Okay, and using this kind of tactics they saved Brahmanism, okay, from the challenges of Buddhism. So they treated Buddha as an avatar also. And next is upcoming avatar of Vishnu is Kali, in Kali Yuga. तो इसी थीम के ऊपर ये दशावतार होते हैं. नेक्स्ट इज द कृष्णाट्टम. कृष्णाट्टम इज द फोक थिएटर ऑफ केरला. केम इनटू एग्जिस्टेंस इन द मिडल ऑफ 17th सेंचुरी एडी अंडर द पेट्रोनेज ऑफ किंग मानवाड़ा ऑफ कैलिकट. कृष्णाट्टम इज अ साइकिल ऑफ 8 प्लेस परफॉर्म्ड फॉर 8 कंसेक्यूटिव डेज. तो आप लोग याद रखते हैं कृष्णाट्टम इज ए फोक थिएटर ऑफ केरल. एंड नेक्स्ट इज द मुड़ियट्टू.
अब इसको याद रखने का तरीका कृष्णाष्टम का तुम्हें ऐसे ही याद रख सकते हो, के फॉर के कृष्णाष्टम फॉर केरला, मुड़ी एक टू को आप ऐसे याद रख सकते हो कि बिकॉज मैंने बताया था कि व्हेन वी वर रीडिंग अबाउट दी दी कथकली देन वी हैव रेड अबाउट दी वेरियस आहारास, हम लोग ने आहारास पढ़े थे and then we have seen that it's called the makeup of the artist. उसमें कुछ हम लोगों ने इस तरह की कुछ पढ़े थे जिसमें yes, what were those? जिनमें कथकली मेकअप्स पढ़े थे, क्या क्या था वो, इन तरह की चीजें देखी थी हम लोगों ने. Whatever, एक तो उड़न पे तो था जिसको स्कर्ट को बोलते थे, जो फेस फेस पे जो पेंट किया था उसको भी आई थिंक कुट्टू समथिंग बोलते थे. तो उससे से मिलता जुलता ये नाम है मुड़ीएट्टू, और आई थिंक दैट नेम वाज कुट्टू, मेबी कुछ इस तरह का नाम था. उसका से मिलता जुलता नाम है ये, इसीलिए इसको इसे याद रखा जा सकता है कि मुड़ीएट्टू इज यूज इन केरला. ये इसमें अगेन मेकअप से लिया गया मुड़ीएट्टू, एंड इट्स अ ट्रेडिशनल फॉर्म ऑफ केरला, सेलिब्रेटेड ऑन द मंथ ऑफ ऋषिकम. It is usually performed only in the Kali temples of Kerala. Devi Adhikna Pramana. Mudiyattu is only used in the Kali temples of Kerala. It is celebrated in the month of November. Next is the Kodiyattam. Again, Kodiyattam is from the Kerala. Krishnattam, Mudiyattu and Kodiyattam. All three are from Kerala. It is based on the Sanskrit theatre tradition. नेक्स्ट इज द यक्षगान. यक्षगान आप लोगों को याद है जब मैंने बात की थी इसके ऊपर, यक्षगान इज फ्रॉम द कर्नाटक. ये काफी फेमस क्वेश्चन है, काफी लर्निंग क्वेश्चन है, बार बार आपका रहता है. यक्षगान इज ट्रेडिशनल थिएटर फॉर्म ऑफ कर्नाटक, इज बेस्ड ऑन माइथोलॉजिकल स्टोरीज ऑफ पुराणस, एंड द मोस्ट पॉपुलर एपिसोड्स आर फ्रॉम द महाभारत, दैट इज लाइक द्रौपदी स्वयंवर, सुभद्र विवाह, अभिमन्यु वध, कर्ण अर्जुन युद्ध, एंड फ्रॉम रामायण राज्याभिषेक, लव कुश युद्ध, बाली सुग्रीव युद्ध, एंड द पंचवटी. दिस आर द ऑल प्लेज दैट इज प्लेड इन द यक्षगान. काफी वर्ल्ड थिएटर फॉर्म है यक्षगान, एंड अदर थिएटर फॉर्म आल्सो इन्फ्लुएंस्ड फ्रॉम द यक्षगान. इट इज यूज्ड इन कर्नाटक. नेक्स्ट इज तेलुगु. तेलुगु इज ए फोक ड्रामा ऑफ तमिलनाडु. इसको ऐसे यार कहते हैं टी फॉर टी, T for Thirukkuttu and T for Tamil Nadu. And literally means street play. It is mostly performed at the time of annual temple festivals of Mariman, rain goddess to achieve rich harvest. So this is it with the traditional theatre form. So आपको याद ये करना है कि कौन कौन से theatre form कहाँ कहाँ पर है, कौन कौन से state में, like Banpathir in Kashmir, Swan. In the Haryana as well as UP, Nautanki is in UP again, Gawai in Gujarat, Jatra is in Bengal, Mach in Madhya Pradesh, M for M, Bauno is in the MK Nata of Assam, Tamasha in Maharashtra, Dashavatar is in like Konkan region. Is this how we are going to do it? Okay. And kal maine aapko ek homework kiya tha, I think kisi ne abhi share kiya nahi. Yes, have you done this homework or not? Sir, I have shared on Telegram. Okay, maybe you're not seeing. So, अब वो कंप्लीट कितने मिल गए थे डांस या म्यूजिक फॉर्म? राउंड कितने मिल गए आप लोगों को? I haven't counted, but it's around 30, I think. इतने काफी हैं, इतने आपको मिल गए हैं. काफी आई थिंक. So, इसको आप लोग प्लीज शेयर किया, बाकी लोगों ने भी होप किया होगा, नहीं किया तो बाकी लोग भी करें, बिकॉज इसमें क्या होता है मालूम कुछ छूट भी आएगा तो आप लोग एक दूसरे का मटेरियल पढ़ सकते हो, शेयर करना सब लोग. एंड इवन इफ यू राइटिंग ऑन द नोटबुक, यदि आप नोटबुक में लिख रहे हो, इवन इफ यू राइटिंग इन हिंदी, दैट इज ऑल्सो ओके, बिकॉज ये सब नाम हिंदी के होते हैं, उससे भी फर्क नहीं पड़ता. जितना भी आप हिंदी पढ़ो और इंग्लिश में पढ़ो, एक ही नाम आएगा, वो कुछ अलग मीनिंग निकलेगा नहीं उसका. तो यदि हिंदी में इंग्लिश में कैसे भी नाम लिख के इसको शेयर कर दो, और जहाँ से मुझे मिलता है
एंड इफेक्ट बिकॉज ये आते हैं तो उसमें अच्छी के इस तरह से डांस फॉर्म अच्छी आते हैं, इन रिस्पॉन्स मैच नहीं करता। अब उसमें क्या होता है कि यदि आपको तीनों पता है आंसर तभी आप एक करेक्ट आंसर लगा पाओगे, मतलब तीन आए हैं मैचिंग कौन सा नहीं है, नहीं है या कौन सा है, बहुत कम चांसेस होते हैं कि कैसे ऐसा है कि आपको एक भी पता है तो आपका वो आंसर हो जाएगा, सब बहुत कम चांसेस होते हैं। इस तरह क्वेश्चन मेक श्योर, जैसे हम लोग बोल रहे हैं टाइगर रिजर्व आपको याद करने हैं या नेशनल पार्क आप लोगों को याद करने हैं, वाइस फॉर रिजर्व आपको याद करना है, तो इस तरह से कोई सोल्यूशन नहीं है। सोल्यूशन इज ओनली दैट मेक लिस्टिंग, लिस्टिंग ऑफ ट्राइबल्स, लिस्टिंग ऑफ द फोक म्यूजिक, लिस्टिंग ऑफ द फोक डांसेस एंड देन प्रिपेयर बाय रीडिंग इट अगेन एंड अगेन। And so now we'll start with the our last topic of art and culture. Okay, जो मेरे को आप लोगों को पढ़ाना है. That is the puppet form. और ये भी जो मैं जितने topic अभी को पढ़ाए हैं अभी इनमें से question आया नहीं UPSC में. ना तो theatre form में मेरे को भी यक्षगान आया एक एक दो statement इसको पढ़ाई हैं, but ऐसे dedicated question मेरे को नहीं है ऐसा याद आ रहा है question आया recent past. और नए म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट के ऊपर ये क्वेश्चन एक कोई आया इस तरह का शिशु वाद्य और ये सब क्वेश्चन नहीं आए। एंड ये जो पपेट फॉर्म बता रहा हूँ मैं अभी आपको, इसमें भी क्वेश्चन नहीं आया इसमें, बट फॉर द फ्यूचर बाई मेकिंग दिस इंट्यूशन आई कैन से दैट इन फ्यूचर दे विल आस्क डेफिनेटली, उसके हिसाब से मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ कि फ्यूचर में ये क्वेश्चन आ सकते हैं, मे बी आपकी किस्मत अच्छी होती है साल आ जाए ये क्वेश्चन इसके ऊपर। And that's a short then you will be the very few persons who are solving this kind of question. Because Arun Kachak don't study any, frankly speaking. So last is the puppet form. So puppet ka matlab maa aapko pata hoga definitely. Kam se kam ek to aapko pata hai, ye kathputli. So puppet form mein isko puppet isliye bola jata hai because person jo isko play karte hai, okay? एक तरह से ये नमूने बोलते हैं इसको या कठपुतली भी बोल सकते हैं हम लोग इसको, जिसको ये हमारे इशारे के ऊपर चलते हैं। और किस तरीके से इसको करवाया जा सकता है, ये ऐसा नहीं कि सिर्फ राजस्थान में ही पॉपुलर है, देर आर डिफरेंट काइंड ऑफ पपेट शोज इन ऑल ओवर इंडिया, पर इंडिया में अलग अलग तरीके से जाना जाता है। इसके बारे में पढ़ेंगे आज हम लोग, पपेट शो इंटरेस्टिंग है डेफिनेटली, कुछ सीखने को मिलेगा आप लोगों को और सब कुछ में याद रखने वाला कुछ भी नहीं है, उसको देख लो आप लोग। सो फर्स्ट ऑफ ऑल द एंशिएंट हिंदू फिलोसोफर्स हैव पेड द ग्रेटेस्ट ट्रिब्यूट टू पपेटियर्स। अभी ये देखो आप लोग कि इसको भी माइथोलॉजी से जोड़ा गया पपेट शो को। हमारे इंडिया में पपेट शो इतना इंपॉर्टेंट क्यों हुआ, ऐसा नहीं कि बाकी फॉरेन कंट्रीज में यूज नहीं होता, ये पपेट शोज ऑल ओवर वर्ल्ड यूज होते हैं, बट इंडिया में इसको कहीं ना कहीं माइथोलॉजी से भी जोड़ा गया है। जैसे कि हमारे यहाँ पर एक हिंदू फिलोसफी में ये एक पॉपुलर सेइंग है कि जो अल्टीमेट गॉड है, दैट इज गॉड एलमाइटी, अल्टीमेट गॉड है वो हम लोगों को चलाता है, ओके, एंड वी आर जस्ट पपेट्स फॉर हिम, और जो वो कहता है वही हम लोग करते हैं। एंड इन फैक्ट श्रीमद् भगवद गीता The great epic depicting the story of Lord Krishna in his childhood say that there are three strings. So Krishna Bhagwan ke paas teen string hai pure world ko chalane ke liye. Okay? Pure in fact pure universe ko chalane ke liye. And wo teen strings ke naam bhi likhe hue hain Srimad Bhagavad Gita mein, and these three strings are sat, raja and tama. These are the three strings. In teen strings ko use karte hue pure universe ko chalate hain. जितना भी पूरा यूनिवर्स है ये सारा मैरिनेट है। इवन ए प्लैनेट, ए प्लैनेट इज जस्ट एन ऑब्जेक्ट फॉर ए गॉड, ओके, जस्ट एक कठपुतली है पूरा पूरा प्लैनेट, नॉट ओनली ह्यूमन बींग। थोड़ा सा स्ट्रिंग को खींचा तो टेंशन आ जाएगी प्लेनेट के ऊपर, लाइक दिस कोरोना वायरस। सो मैरिनोट ए पपेट कंट्रोल्ड बाय स्ट्रिंग्स, दैट इज कॉल्ड मैरिनोट, इट्स एन ऑब्जेक्ट, इट्स ए पपेट। सिंस इन संस्कृत टर्मिनोलॉजी पुतालिका एंड पुतिका मींस लिटिल सन्स, द रूट, तो ये यहीं से कहीं ना कहीं निकल के आया है। The root of puppet is derived
from the Latin word puppa. पर जो पपेट वर्ड है संस्कृत में इसका इक्विवेलेंट वर्ड पपेट का ये है पुतिका एंड पुतालिका. एंड जो पपेट वर्ड है इंग्लिश वर्ड जो पपेट वर्ड है वो लेटिन वर्ड से निकल कर आया है पुपा. लेटिन में एक वर्ड है पुपा विच मीन्स ए डॉल. तो वहीं से कहीं ना कहीं पपेट निकल कर आया है. एंड इंडिया इज सेड टू बी द होम ऑफ पपेट्स बट इट इज यट टू बी अवेकन इन इट्स अनलिमिटेड पॉसिबिलिटीज. इंडिया में पपेट शोज होते हैं बट हमने इसकी पूरी पॉसिबिलिटीज को भी एक्सेस नहीं की है बिकॉज यस देयर इज मच मोर नीड टू कंजर्व दिस पपेट आर्ट इन इंडिया. द अर्लीस्ट रेफरेंस टू द आर्ट ऑफ पपेट्री इज फाउंड इन तमिल क्लासिकल सिदापादिकरम. सिदापादिकरम रिटन अराउंड फर्स्ट एंड सेकेंड सेंचुरी बीसी. तो जो अर्लीस्ट रेफरेंस मिलता है इस बुक में पपेट्री के ऊपर दैट इज अ तमिल क्लासिक सिदापादिकरम. तो डेफिनेटली आप लोगों ने याद रखना है स्टेटमेंट को दैट पपेट्री शो के बारे में सबसे पहले ही किसी टेक्स्ट में उनको पता लगता है दैट इज ए तमिल बुक दैट इज तमिल क्लासिकल बुक सिदापादिकरम. और हमें ये पता है कि क्या कौन सी बुक है. इट्स ए लव स्टोरी इन टू इंडिविजुअल्स. नाम याद है किसी को इसके ऊपर स्टोरी थी सिदापादिकरम. कोब्लन एंड कनक की. हाँ राइट कोब्लन एंड कनक कनक की यस राइट इस तरह के नाम थे. एंड नाउ द नाट्यशास्त्र. एंड फर्दर एक और बुक लिखी गई थी जो उनकी उनकी जो डॉटर हुई थी उसके ऊपर फर्दर एक और बुक लिखी गई थी तमिल में उनके डॉटर के ऊपर उनके उस बुक का नाम भी कुछ इस तरह का ही था. ओके सो नाट्यशास्त्र द मास्टरली ट्रीटाइज ऑन ड्रामेटर्जी written sometimes during 2nd century BC to 2nd century AD. Does not refer to the art of puppetry but the producer cum director of the human theater has been termed as a sutradhar. Jo bhi ye puppet ka show karwata hai usko sutradhar bolte hain. Okay jo string khinchta hai usko sutradhar bolte hain. The word might have found its place in theater terminology long before natyashastra was written but must come from Marinov. Puppetry therefore must have originated in India more than 500 years after before Christ. So again, puppetry show भी उतनी ज़्यादा पुराना है जितना कि नाट्य या नाटक पुराने हैं तब से यूज़ होता आ रहा है. Now the main content which we want to read in the puppet shows is that puppetry shows can be divided into four types of puppetry shows are there. One is the string puppets. जिसको हम लोग कठपुतली से हम समझ सकते हैं ये हम लोग ने देखा है बचपन से स्ट्रिंग पपेट्स. उसमें से धागे या कुछ स्ट्रिंग्स बांध दी जाती है ओके उनके हैंड के साथ या उनके हेड के साथ इस तरह से फिर उसको स्ट्रिंग्स खींचते हुए एक्टिविटी करवाई जाती है. सेकेंड इज शैडो पपेट. शैडो पपेट में क्या होता है एक कपड़े में एक तो पूरी ड्रॉइंग्स बना दी जाती है पहले से तैयार होते हैं ओके एंड उसके बाद रोशनी डाली जाती है और जब उस कपड़े से रोशनी पास होकर स्क्रीन पे आती है ओके तो फिर वो शेडोज दिखती है. लेकिन उस पर्सन को जो ऑडियंस को पता नहीं लग जाता कि ये लाइट कैसे पड़ रही है कैसे क्या हो रहा है बिकॉज सभी जब सब ये सब कुछ हो रहा होता है जो जिस इस कर्टन को चेंज करना और ये सब लाइट डालना ये बैक स्टेज में हो रहा होता है. मे बी आप ट्रेडिशनल जो थिएटर्स होते थे ट्रेडिशनल सिनेमा होता था उसमें भी ऐसे ये शेडो फिनोमेना यूज करते हैं. तो इस शैडो पपेट्स के बारे में पढ़ेंगे थोड़ी देर में. देन इज द रॉड पपेट. रॉड पपेट में क्या होता है पपेट है उसके नीचे से जैसे स्ट्रिंग ऊपर से स्ट्रिंग लटका के उसको कंट्रोल किया जाता है रॉड में से स्टेज के नीचे से रॉड डाली गई होती है पपेट्स में एंड देन उसको कंट्रोल किया जाता है उसके अंदर से रॉड डाली होती है एंड देन उस रॉड को देन दिस अप एंड डाउन मूवमेंट देख के उसको कंट्रोल किया जाता है. एंड देन द ग्लव पपेट. ग्लव पपेट्स आपको ये भी देखा होगा हाथों में पपेट को डाल दिया जाता है एंड जैसे मंकी को डाल लिया हाथ में ओके एंड देन उसको ऐसे शो करते हैं कि ये मंकी उस पर्सन से बात कर रहे हैं सूत्रधार से. इस तरह के चार पपेट्स इंडिया में पॉपुलर हैं. सो स्ट्रिंग पपेट. स्ट्रिंग पपेट इंडिया हैज ए रिच एंड एनिशियंट ट्रेडिशन ऑफ स्ट्रिंग पपेट्स और मैरीनॉट्स. मैरीनॉट्स स्पेशली उस ऑब्जेक्ट्स को बोलते हैं इस तरह के ऑब्जेक्ट्स ये पपेट्स जो होते हैं मैरीनॉट्स बोलते हैं. तो मैरीनॉट्स हैविंग जॉइंटेड लिम्स कंट्रोल्ड बाय स्ट्रिंग्स अलाउ फॉर ग्रेटर फ्लेक्सिबिलिटी. ऑब्वियसली स्ट्रिंग जो लिम्स होंगे जॉइंटेड होंगे जॉइंटेड होंगे तभी तो ये मूव कर पाएंगे डिफिक्स होंगे तो मूव ही नहीं कर पाएंगे डेफिनेटली. सो दिस ऑल दिस लिम्स यहाँ पर देखेंगे टांगे नहीं होती
ये सिर्फ हाथ होते हैं, टांगों की जगह स्कर्ट बना दी जाती है इनको, तो उससे वेट भी इनके कम हो जाता है। तो इनका एक तरह से हाफ बॉडी है, हाफ बॉडी के नीचे स्कर्ट बना दी गई है, उसको देन स्प्रिंग्स खींचते हैं, उसको एक्टिविटी करवाते हैं। They are jointed limbs controlled by string allow for greater flexibility and are therefore the most articulate of the puppets. Rajasthan, Odisha, Karnataka, Tamil Nadu are some of the regions where this form of puppetry has flourished. For example, Kathputli. Kathputli is famous in Rajasthan. इसी तरह से ओडिशा में देखो चार स्टेट के नाम लिए थे अभी उन्होंने। ये याद रखना पड़ेगा कौन से स्टेट में कौन सा puppet यूज होता है। चार प्रकार के स्टेट के नाम लिए थे, राजस्थान, ओडिशा, कर्नाटक, तमिलनाडु। राजस्थान में तो कठपुतली यूज होता है एंड ओडिशा, इन ओडिशा वी यूज कुंधेई। ओके, कुंधेई एंड इट्स अ ट्रायंगुलर शेप्ड पपेट। कुंधेई में जो ट्रायंगुलर शेप्ड पपेट है ये एंड इट इज रिलेटेड टू द जत्रा आर्ट, जत्रा ट्रेडिशनल थिएटर। उसकी थीम, जत्रा की थीम जो होती है, फेस्टिवल भी जैसे पड़ता है बंगाल में एंड उसकी थीम के ऊपर भी पपेटी शो करवाया जाता है। सो दिस इज द कुंधेई दैट इज इन द फेमस ओडिशा एंड इट्स अ ट्रायंगुलर इन शेप, इज वुडन प्रॉप। प्रॉप बेसिकली सी मैरी नॉट टू बोलते हैं प्रॉप, सो दिस वुडन प्रॉप इज ट्रायंगुलर इन शेप। Next is the Goembeta. Goembeta again is a string puppet and is used in the Karnataka. और ये किस theatre form के साथ attached है? Yakshagana. जैसे कि हमें पता है कि कर्नाटका में Yakshagana theatre form popular है, उसी की theme basically इस puppet show में करवाई जाती है। The name of this puppet show is the Goembeta. Goembeta of Karnataka. And next is the Bommalattam. Now the Bommalattam is famous in the Tamil Nadu. अब इसमें खासियत क्या है Bommalattam की समझ लो। That in Bommalattam, the combined technique of both rod and string puppets is used. Okay? So in Bommalattam, ये सिर्फ एक ऐसा एक puppet है जिसमें rod का भी use होता है और string का भी use होता है। Okay? That is the important point for this Bommalattam. Puppetry show and Bommalattam is used in the Tamil Nadu. So it is the hybrid form which we use rod. देखो ये Bommalattam है, बड़ा सारा statue है, इसमें string लगी हुई है यहाँ पे इसके move कराने के लिए और नीचे rod भी डाली गई है। उस rod को फिर pull या push करके basically इसको move कराया जाता है। Now next kind of puppet show is the shadow puppet. So India, has the richest variety of types and styles of shadow puppets. Shadow puppets are flat figures. They are cut out of leather, which has been treated to make it translucent. Translucent का मतलब क्या होता है? Yes, anybody who knows what is translucent? जिसके आर पर देखा जा सके। राइट, वैसे कह सकते हैं, यू भी बोल सकते हैं, जिसमें से लाइट पास हो सकती है, दैट मटेरियल इज कॉल्ड ट्रांसल्यूसेंट। सो दिस शैडो पपेट्स आर प्रेस्ड अगेंस्ट दिस स्क्रीन विद अ स्ट्रॉन्ग सोर्स ऑफ लाइट बिहाइंड इट। द मैनिपुलेशन बिटवीन द लाइट एंड द स्क्रीन मेक इट कलरफुल शैडोज एज द केस मे बी फॉर द व्यूअर्स हु सिट इन द फ्रंट ऑफ स्क्रीन। तो जैसे कि हम लोग सिनेमा हॉल में बैठते हैं, स्क्रीन के सामने बैठे होते हैं हम लोग, ओके, तो वहां से फिर जो बैक स्टेज होता है, बैक स्टेज से फिर एक लाइट डाली जाती है स्क्रीन के ऊपर और उस लाइट के आगे ये रखे होते हैं, ओके, ये जो लेदर के या ये कपड़े के ये बने होते हैं, ये रखे होते हैं और फिर इनको मूव करवा के ऐसे कपड़ों टुकड़ों को ऐसे मूव करवा के फिर ये एक थीम क्रिएट की जाती है। These are the shadow puppets. This tradition is popular in the Odisha, Kerala, Andhra Pradesh, Karnataka, Maharashtra, Tamil Nadu. Like in Karnataka, the famous shadow puppet are called Togalu Gombaita. देखो ये
गोमबेटा पहले भी पढ़ा था हम लोगों ने, गोमबेटा सिंपल गोमबेटा बोलेंगे दैट इज द स्ट्रिंग पपेट ऑफ कर्नाटक। कुलदीप टगालू गोमबेटा बोलते तो आप याद से रखना कि ये शेडो पपेटरी शो है। नेक्स्ट इज द थोल्लू बोम्मालाट्टा, थोल्लू बोम्मालाट्टा इज इन द आंध्र प्रदेश, और सिर्फ बोम्मालाट्टा की बात करेंगे दैट इज इन द तमिलनाडु, बट थोल्लू बोम्मालाट्टा की बात करेंगे दैट इज इन द आंध्र प्रदेश, कंफ्यूज नहीं होना है, याद रखना आपको। ओके, नेक्स्ट इज द रावण छाया, रावण छाया जैसे यहां पर दिखा भी रखे, रावण छाया इज इन ओडिशा। The puppets are in one piece and no joints. They are not colored. Hence, so opaque shadows on the screen. इसमें क्या होता है कि ये colored नहीं होते हैं। बाकी puppets show में color देखते हैं, पर these are not colored. तो एक तरह से नाम से पता लग रहा है कि रावण छाया है। एक तरह से सिर्फ shadows ही दिखती है और colored नहीं होते। And these are the more dramatic. Pink puppets से भी ज़्यादा dramatic दिखेंगे आप लोग यदि first time देखोगे इस तरह के puppetry show को। मुकम्मला देखना आप लोग। नेक्स्ट इज द रोड पपेट्स, रोड पपेट्स आर एन एक्सटेंशन ऑफ ग्लव पपेट्स बट ऑफन मच लार्जर एंड स्पॉटेड एंड मैनिफेस्टेड बाय रोड्स फ्रॉम बिलो। दिस फॉर्म ऑफ पपेट्री शो इज मोस्टली फाउंड इन द वेस्ट बंगाल एंड ओडिशा। रोड पपेट बहुत ज्यादा यूज में नहीं आता बट इट यूज इन द पुतुल नाच ऑफ वेस्ट बंगाल एंड इज ऑल्सो यूज इन द यमपुरी, यमपुरी ऑफ बिहार। Now last puppetry form is called glove puppets, and glove puppets are also known as sleeve, hand or palm puppets. जैसे कि ये जो सूत्रधार है, जो puppet करवा रहे हैं, puppetry show करवा रहे हैं, ये हाथ में इसको पहन लेते हैं इस तरह के puppets, and then they make a move with their fingers. And this tradition of glove puppets is popular in India, in Uttar Pradesh, Odisha, West Bengal and Kerala. ओके, सो इन केरला द ट्रेडिशनल ग्लव पपेट प्ले इज कॉल्ड द पावा कुथू, दैट इज यूज्ड इन द केरला। जैसे ये कथकली में मेकअप करवाते थे आर्टिस्ट का, देखो सेम इस तरह का मेकअप हो रही है, जो हेडगेयर भी पहना हुआ है, जो कथकली में हेडगेयर पहना जाता था वो यहाँ पर ही पहना गया, तो सेम वैसे ही मेकअप यहाँ पर पपेट पपेट्स को भी करवाते हैं लोग, दिस आर द पावा। It came into existence during the 18th century with the influence of Kathakali, the famous classical dance drama of Kerala. So this is it with this art and culture. So ये तो वो part था जो कि मैंने आप लोगों को करवाना था। So there are few other things which you will read by yourself. यदि आप लोगों को time मिलता है तो better करना आप लोग। कभी तो टाइम है ही आप लोगों के पास जस्ट पेपर ऐसे के लिए, तो जस्ट अ सेकंड आई विल टेल यू। तो आप लोगों को सीसीईआरटी वेबसाइट पे जाना है, so this is ccrtindia.government.in website, okay? then यहाँ पर आपको resources भी जाना है। अब ये performing arts के बारे में हम सब पढ़ चुके हैं इसके बारे में। ये देखो आप लोग dances of India, इसका classical dance ये पढ़ चुके हैं हम लोग, music हिंदुस्तानी music, carnatic music ये पढ़ चुके हैं, regional music, musical instruments, theatre form, puppet form, so this is all about performing arts। अब इसके बाद ये लिटरेरी आर्ट आता है, तीन तरह के विजुअल, परफॉर्मिंग एंड लिटरेरी आर्ट। लिटरेरी आर्ट में बेसिकली बुक्स वगैरह के बारे में लिखा हुआ है, ओके? इसको एक दफा देख लेना आप लोगों, वो ज्यादा बड़ा डॉक्यूमेंट नहीं है, फटाफट से रीड आउट कर लेना। यहाँ पर जो आपको बुक दिखती है आप लोगों को, कौन सी बुक किसने लिखी थी, यहाँ पर कोई आपको जितना इसमें थोड़ा बहुत निकाल सकते हो पढ़ लेना आप लोग। काफी बुक्स के नाम लिखे गए हैं यहाँ पे, यदि कोई लिटरेचर के ऊपर क्वेश्चन आता है यूपीएससी में तो एटलीस्ट हम लोग कर पाए, बिकॉज ये थोड़ा सा इतना कुछ समझाने वाला कुछ है नहीं इसमें। जैसे कालिदास, उसने कौन सी पोएट्री लिखी थी, रघुवंश वगैरह, और काफी काफी हद तक काफी कम्प्रिहेंसिवली कवर किया हुआ उसके बारे में।
कौन कौन से लिटरेचर इंडिया में लिखे गए, जैसे संस्कृत लिटरेचर को अलग से लिखा गया, क्लासिकल संस्कृत लिटरेचर कौन कौन से थे, मृच्छकटिका, वैशूद्रिका, एटसेट्रा, एवरीथिंग इज मेंशन। यदि आपने इस डॉक्यूमेंट को पढ़ लिया तो आप लोगों को एक लिस्टिंग करने की जरूरत नहीं है लिटरेचर की, कौन सा लिटरेचर किसने लिखा था। आई थिंक काफी कंप्रेहेंसिवली लिखा हुआ है। सो इफ यू कैन डेफिनेटली यू नीड शुड एटलीस्ट एक दफा पढ़ना, आप लोग कुछ निकाल सकते। इनफैक्ट लिटरेचर में ये ठीक है, तो ये एक ही पेज है, इसको देखते हुए पढ़ लेना आपको। अब ये लिटरेरी आर्ट्स आप खुद पढ़ना है, परफॉर्मिंग आर्ट्स मैंने आप लोगों को करवा दिए है। नाउ विजुअल आर्ट्स, अब विजुअल आर्ट्स में देखो आप लोग इंडियन आर्किटेक्चर, इंडियन स्कल्पचर, इंडियन पेंटिंग। आर्किटेक्चर हम लोगों ने 11th एनसीईआरटी की थी, इंट्रोडक्शन टू आर्ट, टेम्पल आर्किटेक्चर, इंडो इस्लामिक आर्किटेक्चर, ये सब हम लोग कर चुके हैं। बट इफ यू कैन डेफिनेटली एक दफा पढ़ लेना आप लोग इसको, इसके फर्ज करो ये इंडिया सिविलाइजेशन आप लोगों ने ओपन किया, तो इसमें जो भी थोड़ा बहुत इसमें यादें पेज के अंदर ही है, देन बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर एग्जाम्पल्स और डिले होते तो देन इसको एक दफा पढ़ लेना आप, अदरवाइज जितना आप लोगों ने पढ़ा है उतना सफिशियंट है। तो ये इट्स नॉट कंपलसरी कि आपको ये पढ़ना ही है, बिकॉज हम लोग काफी कंप्रेहेंसिवली पढ़ चुके हैं और काफी चीज कॉमन वही चीज रिपीट होंगे। ओके, जैसे लिंगाराजा टेम्पल है, लिंगाराजा टेम्पल पढ़ा था भुवनेश्वर में, उड़ीसा में, तो ये फेमस टेम्पल्स वगैरह में लिखा हुआ, बारे में लिखा हुआ है। वीरूपक्ष टेम्पल इज पटना इन कर्नाटका, बृहदेश्वर टेम्पल इन थंजावुर तमिलनाडु, वही सेम चीजें काफी हद तक रिपीट होंगी, पर जस्ट इफ यू कुड आप इसको पढ़ लेना। जैसे एक क्लास टेम्पल हमने पढ़ा था एलोरा ऑफ महाराष्ट्र, इसके बारे में थोड़ा डिटेल दी हुई है, तो एक तरह से ये काफी अच्छा मटेरियल है कैंपस वगैरह में और इन बारे में पढ़ने के लिए। एंड देन फ्रॉम मॉडर्न आर्किटेक्चर, ये टॉपिक हमने आई थिंक अलग से ऐसा नहीं किया, तो मॉडर्न आर्किटेक्चर के बारे में भी पढ़ सकते हो आप, छोटा सा ही है, बाकी भले मत पढ़ना ये इंडस और ये जिनको डेफिनेटली इस साल एग्जाम नहीं दे रहे, नेक्स्ट ईयर दे रहे हैं, उनको तो पढ़ना ही, उनके लिए कोई ऐसा कुछ नहीं है, उनको पढ़ना ही है डेफिनेटली। जो इस साल एग्जाम दे रहे हैं उनके लिए आप थोड़ा सा देख सकते हो, यदि आपको लग रहा है कि ज्यादा हो रहा है मटेरियल तो इसको मत पढ़ना, एटलीस्ट मॉडर्न आर्किटेक्चर पढ़ लेना, क्योंकि उसमें कवर नहीं था एनसीईआरटी। एंड अपार्ट फ्रॉम दैट, ये आर्किटेक्चर का बात कर चुके हैं। नेक्स्ट इंडियन स्कल्पचर, इंडियन स्कल्पचर भी हम लोग मैक्सिमम स्कल्पचर कर चुके हैं, जैसे कि ये देखो ये प्रीस्ट के बारे में एनसीईआरटी मेंशन था, डांसिंग गर्ल के बारे में मेंशन था, चैत्या होल ऑफ पाजा, ओके, ये बुल ब्रोंच, ये टेराकोटा इमेजेस, ये सब हम लोग पशुपतिनाथ की इमेज, ओके, सब हम बात कर चुके हैं। एंड देन जो भी मॉडर्न इंडियन स्कल्पचर है इसमें आप देख सकते, बिकॉज ये उस एनसीईआरटी में मेंशन नहीं, इसको आप देख सकते। एंड पेंटिंग्स भी हम लोग कर चुके हैं, मुराल पेंटिंग्स देखी थी हम लोगों ने, पर एक टॉपिक इसमें एक स्पेसिफिक है जो उस बुक में नहीं था, दैट वाज मिनिएचर पेंटिंग। मैं आप लोगों को मतलब बताया तो मिनिएचर पेंटिंग का मतलब क्या होता है। मुराल पेंटिंग तो वो पेंटिंग होती है जो वॉल के ऊपर होती है, मिनिएचर पेंटिंग में क्या होता है कि जो बुक्स होती थी, जैसे मान लो मुगल्स के टाइम में जो बुक्स लिखी गई थी, जो बायोग्राफीज लिखी गई थी, उसमें क्या होता था कि उस बुक के ऊपर पेंटिंग की जाती थी और उतने कम स्पेस में, वॉल के ऊपर इतनी बड़ी पेंटिंग करनी इजी है, काफी इजी है, और इतने छोटे से पेज के अंदर पेंटिंग करना और उसके अंदर वो सारा फिर वो कोर्ट सीन दिखाना और कैसे हंटिंग कर रहे हैं ये सब चीजें दिखाना, इट्स वेरी डिफिकल्ट टास्क, और पूरे स्किन की भी फोटोज पे लगाना। तो पहले से फोटोग्राफ होते हैं तो सब पेंटिंग से चलता था काम, तो उस पेंटिंग को बोलते मिनिएचर पेंटिंग, जो कि उस बुक के पेज के ऊपर की जाती थी। ओके, तो ये टॉपिक एनसीईआरटी मेंशन नहीं, तो इसको आप लोग कर सकते हैं डेफिनेटली, और जिस साल एग्जाम नहीं दे रहे उनको तो डेफिनेटली पूरा पढ़ना है लिटरेली। तो ये मिनिएचर पेंटिंग के सारे स्कूल से पढ़ लेना आप लोग, पाला स्कूल वाज फेमस फॉर मिनिएचर पेंटिंग, देन वेस्टर्न इंडियन स्कूल, अदर आइसोलेटेड स्टाइल्स। ओके, ये मिनिएचर पेंटिंग के ऊपर आप प्रोसेस को पढ़ लेना, ये सारे ये प्रोविंशियल स्कूल्स भी हैं, पहाड़ी स्कूल्स हैं, मिनिएचर पेंटिंग यहाँ की है, तो ये सब बुक्स की पेजेस की फोटो हैं। ओके, कांगड़ा पहाड़ी स्कूल ऑफ पेंटिंग, ये किसी बुक का पेज यहाँ पर शो किया हुआ है, जैसे लाइक पोर्ट्रेट ऑफ राजा
विशेन सिंह को गुलेर। इसके साथ ही साथ ये लोग बुक्स के नाम भी बताएंगे आप लोगों को, ये बुक्स यहाँ से, ये इसमें ये बुक्स लिखी गई, इसमें ये पेंटिंग यूज हुई थी, नेचर पेंटिंग। इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, ये भी यूपीएससी में अभी तक आया नहीं है। ओके, मिनीचर पेंटिंग, बट मे बी अभी ये आने लग जाएगी। तो मिनी इस पेज में देखो, मैंने जो आपको कंपल्सरीली पढ़ना है, लिटरेरी आर्ट्स, मॉडर्न आर्किटेक्चर, मॉडर्न इंडियन स्कल्पचर एंड मिनीचर पेंटिंग एंड मॉडर्न पेंटिंग, ये टॉपिक्स आप लोग फटाफट से एक दफा पढ़ लेना। मॉडर्न पेंटिंग में ये सब जगह खास नहीं है, उसमें चांसेस काफी कम है कि मॉडर्न पेंटिंग या मॉडर्न आर्किटेक्चर क्वेश्चन आए। उनको यदि आएगा तो फिर वो हिस्ट्रिक से रिलेटेड ही आएगा, एनिशियंट से रिलेटेड ही आएगा। तो जो मॉडर्न 1700 के बाद जो पॉपुलर हुआ 1750 के बाद, उसकी चांसेस कम है कि वो आए। सो दिस इज इट विद दिस आर्ट एंड कल्चर एंड नाउ विल टेक फ्यू क्लासेस ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी। आई विल वाइंड अप अवर क्लासेस मोस्ट प्रोबेबली बाय 20th ऑफ मे। जो जितनी क्लासेस हैं आपकी, 20th मई तक वाइंड अप कर लेंगे, बिकॉज ऑफ साइंस टेक की क्लासेस ले लेंगे, जिसमें जो भी मेरे को बेसिक्स आपको पढ़ाने हैं साइंस टेक की, वो आपको बता दूंगा मैं आपको उनको। एंड उसके बाद सिर्फ आपके टेस्ट हुआ करेंगे, एंड देन वी विल अरेंज ओनली टेस्ट एट एवरी वीकेंड, देयर विल बी टेस्ट। जैसे इस वीकेंड में पॉलिटी का टेस्ट है कल, एंड उसके बाद इस तरह से फिर ज्योग्राफी का होगा एंड देन इकोनॉमिक्स। एंड उसके अलावा कुछ करंट जो भी आपको पढ़ाया या जो भी आपको नहीं पढ़ाया, ओके, जो पहले पढ़ा चुके हैं सब चीज़ें आपसे पूछी जाएंगी। ओके, so make sure that you are revising, because this is the time that you need to make a revision rather than reading new things. Okay, so this last 1 month or last this one and a half month is very crucial for revision. Or many chapters mein aap naya padhte ho aur baki purana bhul gaye ho, this is the most important that you are making revision as much as you can. All these things, whether it's conventional subjects, कल आप लोग को होमवर्क दिया तो आई थिंक वो आप लोग सब लोग कर लोगे। ओके, आगे जाकर और इस लिस्टिंग भी इम्पोर्टेंट है, एंड टुमारो दे विल बी टेस्ट ओके ऑफ क्वालिटी, सो मेक श्योर दैट यू आर रिवाइजिंग ऑल दिस थिंग्स। ओके, सो एनीथिंग यू वांट टू आस्क और यू हैव एनी डाउट? यस, एनीथिंग? तो 20th मई को हमको और क्लियरिटी हो जाएगी, क्योंकि यूपीएससी बताने वाले हैं हम लोगों को कि उसको एग्जाम सब क्या करने वाले हैं, वो लोग इसको डिले करने वाले हैं या कैसे करने वाले हैं। उसके बाद हम थोड़ा सा और स्ट्रेटजी बना लेंगे कि हमारी पढ़ाई का कैसे चलेगा। एंड डेफिनेटली हम लोग मिलते रहेंगे, ऐसा नहीं है कि 20th मई के बाद भी, क्योंकि एग्जाम हुआ करेगा, टेस्ट डिस्कशन हुआ करेगा, उस टाइम जो भी डाउट होंगे आपके वो भी हम ले लेंगे टेस्ट डिस्कशन के दौरान। बट यस, यू नीड टू मेक ए रिविजन ऐसे टारगेट पे, जैसे हम लोग कर रहे हैं, हमने हिस्ट्री रिवाइज कर लिया, उसके बाद आप पॉलिटी रिवाइज करो, एंड देन ऐसे एक वीक का टारगेट दो आप लोग और सारे स्पेक्ट्स रिवाइज हो जाएंगे। यस, एनीथिंग यू वांट टू आस्क? ओके, सो वी विल मीट टुमारो।